हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। मैं हूं फार्मासिस्ट अरुण और आप देख रहे हैं वाईटी फार्मा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, क्या आपके घर में भी छोटे बच्चे हैं? वो 1 महीने से लेकर 2 साल तक, 3 साल तक के बच्चे हैं और उनको बार बार सर्दी, जुकाम, बुखार आ जाता है। ऐसे में जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपको बहुत सारी दवाइयाँ देते हैं। बुखार की दवाइयाँ अलग देते हैं, सर्दी जुकाम की अलग और खांसी की अलग। 3-4 दवाइयाँ होने के साथ साथ बच्चे उस सिरप को पीने से इनकार कर देते हैं या फिर उन्हें टाइम से आप पिला नहीं पाते। तो उन्हीं प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए आज के इस वीडियो में हम लेकर आए हैं एक बहुत ही फेमस सिरप, जो कि एक ही सिरप में आपको 3 टाइप के इंग्रेडिएंट्स देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो बिना किसी देरी के चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से वाईटी फार्मा पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोल्ड वेंट पीडीएस सिरप के बारे में। दोस्तों, अब ये सिरप क्या है, ज़रा इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, ये जो सिरप है, इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो सबसे पहले इसमें आपको 3 टाइप के इंग्रेडिएंट्स देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट्स है दोस्तों, वो है पैरासीटामोल, दूसरा है फेनिलेरेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड और तीसरा है क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट। ये दोस्तों 3 प्रकार के इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर इस सिरप का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, इस सिरप के अंदर बात करें कि इसकी जो बॉटल है वो देखने में कैसी रहती है, तो ज़रा हम उसको देखते हैं। सबसे पहले हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं। इसके अंदर आपको कुछ इस प्रकार से एक ऑरेंज कलर की बॉटल देखने को मिल जाती है। तो हम इसको साइड में रखते हैं और जानते हैं अभी इसके बारे में। तो दोस्तों, ये जो सिरप होने वाली है, ये सिरप टोटल आपको 3 टाइप में काम करती है। तो वो कैसे काम करती है दोस्तों? ये एक एंटी कोल्ड सस्पेंशन है, यानी छोटे बच्चों के अंदर जब भी सर्दी जुकाम की वजह से बुखार हो रहा हो तो उसके यूज़ के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, ये एक एंटीपायरेटिक के साथ साथ डीकंजेस्टेंट के साथ साथ एंटीहिस्टामाइन, यानी दोस्तों ये जो सिरप है वो एंटीपायरेटिक भी है, डीकंजेस्टेंट भी है और एंटीहिस्टामाइन, यानी तीनों टाइप के इंग्रेडिएंट्स का इस सिरप में इस्तेमाल किया गया है। तो जब भी आपके छोटे बच्चों के अंदर चाहे बुखार की शिकायत हो या फिर सर्दी जुकाम की शिकायत हो या फिर उनको खांसी की शिकायत हो, जिसकी वजह से उनके सीने में कफ वगैरह जम गया हो या बार बार स्नीजिंग हो रही हो, नाक बह रहा हो, सर्दी जुकाम हो रहा हो, तो उन सभी को ठीक करने के लिए आप इस एक सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, ये कोल्ड वेंट पीडीएस सिरप है। इसको बनाने वाली जो कंपनी है गाइस, इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों, इसे मेडवेंटिस लैबोरेटरीज कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि भारत की एक जानी मानी ट्रस्टेड फार्मा कंपनी है। दोस्तों, अगर इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ये 60 ml की जो बॉटल आप देख रहे होंगे दोस्तों, ये बॉटल आपको 105 रुपये के आसपास मार्केट में देखने को मिल जाती होगी। चलिए दोस्तों, ये जो सिरप है कुछ इस प्रकार से दिखती है, ऑरेंज कलर का ये जो सिरप है वो देखने को मिल जाता है आपको। अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो जनरली दोस्तों, 1 महीने से लेकर 1 साल तक के बच्चों के अंदर जो डोज होता है वो डॉक्टर ही प्रिस्क्राइब करता है। तो इसलिए आप कोई भी मेडिसिन लें, मगर उसका जो डोज है वो डॉक्टर से कंसल्ट करके तभी बच्चों को पिलाएं। क्योंकि दोस्तों, ये जो सिरप है या कोई भी सिरप हो, वो छोटे बच्चों में उसके एज, बॉडी वेट और डिजीज़ के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा हो सकता है, मगर फिर भी जो जनरली डोज है मैं उसके बारे में बता रहा हूँ। तो दोस्तों, 1 साल से लेकर 5 साल तक के बच्चों में आप इसे 2.5 से 5 ml दिन में 2 टाइम, सुबह और शाम, खाना खाने के बाद दे सकते हैं। ये इसकी एक सेफ़ डोज मानी जाती है। मगर दोस्तों, खुद से भी आप किसी भी दवाई को शुरू और कोई भी दवाई बंद ना करें। कोई भी मेडिसिन लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। आई होप दोस्तों आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल वाईटी फार्मा को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं आप सभी से एक नया वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।